भी कभी सोचा होगा कि रैटल स्नेक के पूँछ से आवाज़ कैसे आती है? क्या रैटल स्नेक के पूँछ के अंदर छोटे पत्थर होते हैं? नहीं यार, पहले मैं भी यही सोचता था। लेकिन रैटल स्नेक के पूँछ यानी टेल जो है वो हार्ड स्केल से बना होता है और एक दूसरे से ऐसे जुड़े होते हैं कि जब वो अपने टेल को हिलाते हैं तो सारे स्केल्स एक दूसरे से टकराते हुए रैटल की आवाज़ निकालते हैं।